ये ले लेना है आपने एक अदर देसी अंडा और उसको अच्छी तरह फेंट लेना है। इतना अच्छी तरह फेंटना है कि उसमें कोई भी लम्स बाकी ना रह जाएं, ठीक है। उसके बाद आपने उसमें ऐड कर लेना है थोड़ा सा मिल्क। मिल्क जो है वो आपने लाजमी ऐड करना है। अक्सर लोग जो होते हैं वो मिल्क ऐड किए बगैर ही अंडा फेंट के बॉयल्ड दूध में डाल देते हैं। इससे क्या होता है कि अंडे की फुटकियाँ बन जाती हैं, ठीक है। इसलिए ये एक छोटी सी क्या कहते हैं ट्रिक समझ लें आप कि आपने थोड़ा सा आपने इसमें दूध डाल लेना है, मैश कर लेना है अच्छी तरह इसको, और फिर आपने उसको बॉयल्ड दूध में डालना है, ठीक है। उसके लिए आपने क्या करना है, ये देखें ये अच्छी तरह मैश हो गया, अच्छी तरह इसमें कोई भी अब लम्स बाकी नहीं रह गई, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि एक पैन में आपने थोड़ा सा दूध लेना है। सबसे पहले आपने फ्लेम ऑन करना है, उसके बाद आपने एक पैन रखना है और उसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर लेना है। ये वाली गलती नहीं करनी है आपने, मेरे वाले के पैन को गर्म करके दूध ऐड करना है। पैन में आपने दूध ऐड करके आपने उसको चूल्हे पर रख लेना है, और जब दूध इसमें आपने थोड़े से फेनल सीड डाल लेना है, ठीक है। थोड़े से आपने इसमें सौंफ डाल लेने हैं, बेबी की कॉलिक प्रॉब्लम्स के लिए अच्छे होते हैं। जब दूध जो है वो बॉयल हो जाए तो फिर आपने उसको उसमें वो फेंटा हुआ अंडा जो है वो आपने उसमें तेज़ मिक्स करना है, ताकि उसकी जो फुटकियाँ हैं वो बिल्कुल ना बने, और इस तरह फुटकियाँ आपकी बिल्कुल नहीं बनेंगी, ठीक है। और उसके बाद थोड़ा सा इसको नीम गर्म करके आप अपनी बेबी को दे सकती हैं। ये बेबी की कोल्ड एंड कफ में बहुत हेल्प आउट करता है। साद एंड फाद को हुआ हुआ है कोल्ड एंड कफ, तो मैं उनको यही दे रही हूँ और उनको काफ़ी अफाका हुआ।